यहाँ पर ये लोग जो साफ कर रहे हैं वो दिखने में काफी गंदा और कीचड़ जैसा लग सकता है, लेकिन असल में ये कुछ और नहीं बल्कि रबर है और इसे एरोप्लेन के रनवे के ऊपर से साफ किया जा रहा है। होता ये है कि एक ही रनवे के ऊपर जब महीनों तक कई सारे जहाज लैंड होते रहते हैं तो उन जहाजों के पहिए की रबर घिसकर रनवे के ऊपर चिपक जाती है और अगर इसे साफ नहीं किया गया तो ये बाकी जहाजों के लिए दिक्कत पैदा कर सकती है। इसी वजह से कुछ खास व्हीकल जिनमें ब्रश और वाटर जेट लगा होता है वो रनवे को साफ करते हैं और फिर एक गाड़ी जिसमें एरोप्लेन के टायर लगे होते हैं वो रनवे पर चलकर देखती है कि कोई दिक्कत तो नहीं है।